कॉनिकल ग्लास, ये मैट्रिक सिलेंडर, और ये क्या है अपना NaOH सोडियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, कोई निकाल नहीं, तो ये अपन ने इसमें लिया है। ठीक है, थोड़ा सा अपन क्या बना रहे हैं इसका डाइल्यूट सॉल्यूशन का कोई देखो ये सॉल्यूशन बना लिया अपन ने NaOH का। ठीक है, उसको घोल लेते हैं थोड़ा। ये अपनी एल्यूमिनियम फॉइल। ठीक है, आपको याद होगा एल्यूमिनियम की रिएक्शन होती है, किससे होती है? NaOH से। नहीं पड़ जाएगी, देखो दिख रहे हैं आपको बुलबुले? देखो बुलबुले दिख रहे हैं? देखो पास से देखो, देखो दिखे आपको गैस? अरे देखो इसमें कलेक्ट हो गई, देखो आप, और ये दिखी, दिख रही है? अब क्या है, अपने पास अभी वो होता है लाइटर, तो आपको कौन सा मिला आता है? क्या करें तो जल्दी आओ। देखो भाई ये बलून फूल रहा है मेरा, गैस बन रही है, जैसे जैसे गैस बनेगी फूलेगा। इसमें कौन सी गैस रिएक्ट कर रही है? हाइड्रोजन गैस। वो बुझ जाएगा। वो डालो, भाई लगा। कंटिन्यूस बन रही है। ठीक है, बुझाओ बुझाओ। कौन सा दोबारा आपको सुनाई देगा? अरे साली यार आवाज करते हो, सुनाई कहां देगा? और तो क्या, तुम आवाज करोगे तो सुनाई कहां देगा?